नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एक्टो हेल्थ केयर चैनल में आपका स्वागत है। आज हम मौसमी जुकाम का घरेलू इलाज लाए हैं, जिसमें नाक बंद हो या सर्दी जुकाम के 4 जबरदस्त उपाय आजमा कर राहत पाए। मौसमी जुकाम के इलाज में हल्दी काफ़ी फायदेमंद है। बहती नाक के इलाज के लिए हल्दी को जलाकर इसका धुआं ले। इससे नाक के पानी बहना तेज हो जाएगा व तात्कालिक आराम मिलेगा। अगर नाक बंद है तो दालचीनी, काली मिर्च, इलायची और जीरे के बीजों को बराबर मात्रा में लेकर एक सूती के कपड़े में बांध ले और उन्हें सूंघे, जिससे छींक आएगी और धीरे धीरे नाक खुल जाएगा। जुकाम होने पर 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग, थोड़ा नमक ले और सभी को पानी में मिलाकर इससे उबालकर काढ़ा बनाएं। 1 कप काढ़ा पीने से लाभ मिलेगा। तुलसी और अदरक इस मौसम में लाभदायक होते हैं। तुलसी में काफ़ी उपचारिक गुण समाये होते हैं, जो जुकाम और फ्लू आदि से बचाव के कारगर है। तुलसी की पत्तियां चबाने से कोल्ड और फ्लू दूर रहता है। इसी तरह तुलसी और बासा की पत्तियां 5 ग्राम पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर ले। इससे खांसी और दमे की समस्या में फायदा मिलता है। थैंक यू। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो।